वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं और हेल्थ के प्रति जागरूक रहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको निरंतर हेल्थ रिलेटेड उपयोगी वीडियोस मिलते रहेंगे। तो इस वीडियो का टॉपिक है, इस वीडियो में हम बात करेंगे स्नोरिंग यानी खर्राटे। खर्राटे जो करोड़ों लोगों की प्रॉब्लम है और उन्हें इस बात का पता भी नहीं होता कि उन्हें ऐसा होता है, खर्राटे आते हैं सोने के समय। तो खर्राटे जो है वो आपको तो पता नहीं होता, लेकिन आपके जो प्रियजन हैं, आपके जो साथ रहने वाले हैं, उनको ये पता होता है और वे इससे काफ़ी परेशान रहते हैं। तो खर्राटों के कारण कौन से क्या हैं और खर्राटों का इलाज क्या हो सकता है, इस बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे कि खर्राटों के स्नोरिंग का कारण क्या है। तो नंबर 1, ऑब्स्ट्रक्टेड नजल एयरवेज। तो अगर आपको एलर्जी है, एलर्जी से आपको प्रॉब्लम है, या फिर साइनस का इन्फेक्शन रहता है, साइनसेस यहाँ पे जो गड्ढे होते हैं ये साइनसेस होते हैं, इसमें इन्फेक्शन हो जाए या फिर एलर्जी का प्रॉब्लम हो, तो इस वजह से जो आपका नेज़ल पैसेज में जो रक्त की वाहिकाएं हैं, रक्त की नलियां जो हैं वो थोड़ी फूल जाती हैं, उनमें सूजन आने से वो थोड़ा फूल जाता है और जिसकी वजह से नाक जाम हो जाता है, नेज़ल कंजेशन हो जाता है और नाक ब्लॉकेज हो जाता है। तो ये इस कंडीशन में इनहेलेशन करना मुश्किल होता है, सांस आप नाक से प्रॉपर ले नहीं पाते हैं और जिसकी वजह से आपके गले में एक वैक्यूम सा क्रिएट होता है और इसी वैक्यूम की वजह से खर्राटे आते हैं। तो खर्राटे का ये सबसे प्रमुख कारण है और बहुत ही कॉमन सा कारण है कि आपका जो नेज़ल एयरवेज है वो ब्लॉक हो जाता है, या तो एलर्जी की वजह से या साइनस की वजह से, साइनस इन्फेक्शन की वजह से। दूसरा वजह नज़ल एयरवेज के ब्लॉक होने का दूसरी वजह है कि डेविएटेड सेप्टम। तो ये जो सेप्टम होता है, ये नाक की हड्डी होती है, तो ये इसमें डेविएशन होता है, ये थोड़ी टेढ़ी होती है। ये तो जन्मजात भी हो सकता है या फिर आगे चलकर होता है। तो इस वजह से भी नेज़ल ब्लॉकेज होता है, नज़ल के एयरवेज ब्लॉक होता है और खर्राटे आते हैं। या फिर नेज़ल पॉलिप्स, तो अंदर में मांस के जो छोटे छोटे जो उभार हो जाते हैं, नेज़ल पॉलिप्स हो जाते हैं, तो इसकी वजह से भी एयर फ्लो जो है ब्लॉक हो जाता है। प्रॉपर आप नाक से इनहेलेशन नहीं कर पाते, प्रॉपर आप नाक से सांस नहीं ले पाते हैं, तो इस वजह से भी खर्राटे आते हैं। अब बात करेंगे नंबर 2 कि आपके जो गले में और आपके जीभ में जो मसल का टोन है वो उसमें पुअर मसल टोन है, तो इस वजह से भी ऐसा ही प्रॉब्लम होता है। तो आपका जो गले में और आपके जो जीभ में जो मसल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हैं और इसकी वजह से वो कोलैप्स कर जाते हैं और आपके एयरवेज में सामने आ जाते हैं और जिसकी वजह से खर्राटे होते हैं। तो ये क्यों होता है? तो ये होता है जब आप बहुत डीप स्लीप होते हैं, बहुत ज़्यादा गहरी नींद में होते हैं, या फिर अल्कोहल का कंजम्पशन आप करते हैं, और या फिर आप किसी तरह का स्लीप
मेडिकेशंस की नींद की दवाइयाँ ले रहे हैं, सिर्फ मेडिकेशंस का यूज़ कर रहे हैं, तो ये जो टोन होता है, मसल का टोन होता है, आपके गले और जीभ के मसल्स का टोन होता है, वो रिलैक्स हो जाता है। और वो रिलैक्स टोन में होने की वजह से वो आपके एयरवेज में आ जाते हैं, और जिसकी वजह से एयर फ्लो बाधित होता है और खर्राटे आते हैं। और ये क्यों होता है? तो बहुत डीप स्लीप हो, या फिर अल्कोहल कंजम्पशन आप करते हो, या फिर आप नींद की दवाइयाँ लेते हो। अब बात करेंगे कि नंबर थर्ड इसका कारण क्या है। खराटे का नंबर तीसरा कारण क्या है? तो बल्कि थ्रोट टिश्यू। तो अगर आप ओवरवेट हैं, ज़रूरत से ज़्यादा आपका वेट है, तो जिसकी वजह से आपका जो थ्रोट है, थ्रोट का जो टिश्यू है, गले का जो टिश्यू है, वो बल्की हो जाता है, वो थोड़ा भारी हो जाता है, और जिसकी वजह से आपका जो एयरवे है वो नैरो हो जाता है, पतला हो जाता है, संकीर्ण हो जाता है, और जिसकी वजह से खर्राटे आते हैं। और बच्चों में अगर लार्ज टॉन्सिल्स होते हैं या फिर एडेनोइड्स होते हैं, तो लार्ज टॉन्सिल्स या एडेनोइड्स ये भी खर्राटे का कारण होता है। तो ओवरवेट होना भी कराटे का एक प्रमुख वजह है, तो आपको इस पे ध्यान देना होगा। अब नंबर 4 कारण क्या है कि कराटे क्यों आते हैं? तो लॉन्ग उबुला या सॉफ्ट पैलेट। तो अगर आपका जो उबुला है, जो आप मुंह खोलते होंगे तो देखते होंगे कि एक ये टिश्यू सा लटका होता है, उसको उबुला कहते हैं, उबुला। तो और उसके ऊपर का जो हिस्सा है उसको पैलेट कहते हैं। तो अगर ये उबुला जो है, जो ये लटका होता है, ये आपके मुंह में ये लंबा हो, ज़रूरत से ज़्यादा लंबा हो, या फिर आपका जो पैलेट है, जो कि उबुला के ऊपर के अराउंड में जो हिस्सा होता है, वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो, काफ़ी ज़्यादा मुलायम हो, तो ये भी आपके जो नाक से जो गले में जो ओपनिंग होती है, नाक से जो गले में ओपनिंग होती है, उस ओपनिंग को ये संकीर्ण कर देता है, नैरो कर देता है। तो जिसकी वजह से वाइब्रेशन होता है, और वाइब्रेशन होने कंपन, और इसकी वजह से खर्राटे आते हैं। तो लार्जर उबुला, अगर ये जो अंदर में ये लटका होता है, ये लंबा हो, ज़रूरत से ज़्यादा लंबा हो, या फिर पैलेट सॉफ्ट काफ़ी ज़्यादा हो, तो ये उसमें वाइब्रेशन होता है, और वाइब्रेशन की वजह से खर्राटे आते हैं। और कराटे का पांचवा कारण है स्लीप पोजीशन की बात करें, तो अगर आप अपने बैक पर सोते हैं, बैक पीछे की तरफ सोते हैं, तो ये आपके जो थ्रोट है वो उसको रिलैक्स करता है, काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स कर देता है, और आपके एयरवेज जो है ब्लॉक हो जाते हैं, तो इसकी वजह से भी खर्राटे आते हैं। ये खर्राटे के 5 कारण मैंने बताए। अब बात करेंगे कि खर्राटों का, स्नोरिंग का इलाज क्या हो सकता है, इसका क्या क्या इलाज का ऑप्शंस अभी तक मौजूद है। तो सबसे पहले बात करेंगे लाइफ स्टाइल चेंजेस की। तो लाइफ स्टाइल चेंजेस में आता है कि आप वेट को लूज़ करें। अगर आप ओवर वेट है, बॉडी मास इंडेक्स के हिसाब से अगर आपका वेट ज़्यादा है, तो कोशिश करें कि आप टारगेटेड वेट रेंज में आपको होना चाहिए। और अपने नंबर 2 इसमें आता है कि अपने साइड पर सोया करें, बैक पर ना सोया करें, बल्कि थोड़ा लैटरल साइड होकर सोया करें। यह भी आपको खर्राटे से मदद दिला सकता है, खर्राटे को कम करने में मदद दिलाता है। और अल्कोहल का अवॉइड करें, अल्कोहल कम से कम लें। और सिडेटिव्स,
का भी यूज़ ना करें या कम करें। बेड टाइम सीडेटिव्स का यूज़ ना करें, स्लीपिंग पिल्स का यूज़ थोड़ा कम करें। और एक रेगुलर जो है स्लीप पैटर्न आपको फॉलो करना होगा, ये भी बहुत ही ज़रूरी होता है। अब मेडिकल डिवाइसेस होते हैं जो खर्राटे को कम करने के लिए स्पेशली बनाए गए हैं। तो उन मेडिकल डिवाइसेस में आता है नेज़ल स्ट्रिप्स। तो ये जो है नेज़ल स्ट्रिप्स होते हैं, ये एडहेसिव चिपकने वाले स्ट्रिप्स होते हैं, ये चिपक सकते हैं। और इसको जो ब्रिज होता है, नोज का जो ब्रिज होता है यहाँ पर, इसको आप लगाते हैं, इसको चिपकाते हैं। और ऐसा करने से आपका जो नेज़ल पैसेज का जो स्पेस है, नाक का जो पैसेज का स्पेस है, वो थोड़ा बढ़ जाता है और खर्राटे कम हो जाते हैं। तो इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, नेज़ल स्ट्रिप्स का। फिर आता है ओरल अप्लायंसेस। तो ये डेंटल माउथ पीसेस होते हैं। ओरल अप्लायंसेस में ये डेंटल माउथ पीसेस होते हैं, ये जो कि स्पेशली डिज़ाइन होते हैं इस तरह से, ताकि ये आपके एयरवेज को ओपन रख सकें। आपके जो सांस लेने की का जो रास्ता है उसको खुला रख सके, ओपन रख सके। और ये आपके जो लोअर जॉ है, लोअर जो जॉ है, ये लोअर जबड़ा, और आपके टंग को फॉरवर्ड की ओर, आगे की ओर रखता है। और जिसकी वजह से आपका जो एयरवेज है वो थोड़ा खुला खुला रहता है और खर्राटे में काफ़ी कमी आती है। तो ये दो तरह के मेडिकल डिवाइसेस की बात की हमने, जो कि खर्राटे को कम करने के लिए बहुत ही यूज़फुल डिवाइसेस हैं। अब बात करेंगे मेडिकेशंस यानी दवाइयों की। तो खर्राटों के लिए ऐसी कोई दवा तो नहीं आती, लेकिन अगर आप एलर्जीज़ का ट्रीटमेंट करते हैं, जो आपको अगर एलर्जी से परेशानी है, एलर्जीज आप रहते हैं, आपको रहता है, या फिर कोल्ड, ठंडे सर्दी से आप संक्रमित रहते हैं, एलर्जी और ठंडे कोल्ड से आपको परेशानी है, तो आप एंटीहिस्टामाइंस ले सकते हैं, जो कि आपके एलर्जीज़ के को कम करने में काफ़ी अच्छी दवा है। एंटीहिस्टामाइंस, जो कि लेवोसेट्रिजिन, बहुत ही कॉमन सी दवा है, आपको तो पता ही होगा, एंटीहिस्टामाइंस है ये। या फिर आप डीकंजेस्टेंट्स ले सकते हैं। डीकंजेस्टेंट्स भी बहुत तरह के आते हैं, वो आप ले सकते हैं। तो ये भी आपके नज़ल पैसेज को क्लियर करने में मदद करता है और खर्राटे में कमी आती है। अब बात करेंगे कि खर्राटों के लिए कुछ सर्जरी के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। कुछ मेडिकल साइंस में इसका कुछ सर्जरी का भी, सर्जरी से भी आप खर्राटे से छुटकारा पा सकते हैं। तो सर्जरी भी 3-4 प्रकार के होते हैं जो डॉक्टर करते हैं। छोटा सा ऑपरेशन होता है। तो ये 3-4 प्रकार के होते हैं जिसके की मदद से खर्राटे को कम किया जा सकता है। तो सबसे पहले बात करेंगे नंबर 1, उवुलो पैलेटो फेरिंगोप्लास्टी, UPPP। तो ये एक प्रकार की सर्जरी है जिसमें कि आपके गले से टिश्यू को कुछ ऊतकों को रिमूव किया जाता है, ताकि आपके जो एयरवे है उसको चौड़ा किया जा सके। दूसरी तरह की सर्जरी होती है लेजर असिस्टेड ओवुलो पैलेटोप्लास्टी यानी LAUP। तो इसमें क्या करते हैं कि लेज़र का यूज़ करते हैं, लेज़र बीम का यूज़ करते हैं, और लेज़र का यूज़ करके ओवुला की लंबाई को थोड़ा कम किया जाता है, ओवुला को शॉर्टन किया जाता है। ओवुला तो मैंने बताया अभी कि ओवुला क्या है, उसकी लंबाई को थोड़ा कम करते हैं। और आपके जो सॉफ्ट पैलेट हैं, जो ओवुला के अराउंड में जो मसल्स होते हैं, जो पार्ट्स होते हैं, सॉफ्ट पैलेट होते हैं, उसके कुछ टिश्यू को रिमूव करते हैं।
लेजर के मदद से। तो ये भी, ऐसा करने से भी आपका जो एयरवे है वो थोड़ा चौड़ा हो जाता है और आपको खर्राटे से निजात मिलती है, खर्राटे आपके बंद हो जाते हैं। अब तीसरी तरह की सर्जरी क्या है, तो वो है रेडियो फ्रीक्वेंसी टिश्यू एब्लेशन यानी सोमनोप्लास्टी। तो इसमें क्या करते हैं, तो इसमें लो इंटेंसिटी का रेडियो फ्रीक्वेंसी एनर्जी यूज़ करते हैं और आपके जो सॉफ्ट पैलेट है उसमें कुछ टिश्यू को रिड्यूस करते हैं, कम करते हैं। तो ये भी आपके, ऐसा करने से आपका जो एयरवे है वो चौड़ा होता है और खर्राटे बंद हो जाते हैं। अब बात करेंगे सेप्टोप्लास्टी की। नंबर 4 सर्जरी का ये चौथा प्रकार है, सेप्टोप्लास्टी। तो इसमें क्या करते हैं, एक जो डेविएटेड सेप्टम है, अगर नाक की कोई हड्डी थोड़ी टेढ़ी है, डेविएटेड है, तो इस डेविएटेड सेप्टम को करेक्ट करते हैं, सही करते हैं। और ऐसा करने से आपका नज़ल एयरवेज पैसेज जो क्लियर होता है और एयर फ्लो इम्प्रूव होता है और खर्राटे बंद हो जाते हैं। अब एक और तरीका है खर्राटे को बंद करने का, वो है कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर यानी CPAP। तो ये क्या है भाई, तो ये एक मशीन है, CPAP एक मशीन है, आता है, जो कि एक मास्क को इसमें कि एक मास्क को यूज़ करते हैं, जो कि वो मास्क आपके नाक और मुंह के ऊपर फिट हो जाता है और ये जेंटली आपके धीरे धीरे आपके एयरवेज में हवा को ब्लो करता है और ये इसको ओपन रखता है, खुला रखता है जब आप गहरी नींद में होते हैं। तो CPAP क्या है, एक मशीन है जो कि एक मास्क का यूज़ करता है, जो आपके नाक और मुंह के ऊपर फिट हो जाता है और ये आपके एयरवेज में हवा का को ब्लो करता है, हवा फूंकता है, जेंटली धीरे धीरे हवा ब्लो करता है और आपके एयरवेज को ये खुला रखता है जब आप गहरी नींद में होते हैं। तो ये भी आपके खर्राटे को बंद करने के लिए बहुत ही कमाल का ये मशीन है, इससे खर्राटे बिल्कुल बंद हो जाते हैं। CPAP मशीन, इसका भी डायग्राम मैंने लगा दिया है, आप देख सकते हैं। तो इस सब के बावजूद भी अगर आपका खर्राटा परसिस्ट करता है, बना हुआ है और ये काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी लाउड है, तो बहुत ज़रूरी है कि आप किसी हेल्थ केयर प्रोफेशनल से कंसल्ट करें, किसी डॉक्टर से आपको मिलना चाहिए। अगर इन सब उपायों के बाद भी आपका खर्राटा बंद नहीं होता है तो आपको किसी डॉक्टर से अवश्य कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि ये एक साइन हो सकता है, ये एक लक्षण हो सकता है, इंडिकेशन हो सकता है कि कोई बहुत ज़्यादा सीरियस कंडीशन आपके बॉडी में है, जैसे कि ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया। तो ये इस कंडीशन का भी होने का एक इंडिकेशन हो सकता है। अगर आपके स्नोरिंग में किसी तरह के उपाय करने से भी कोई कमी नहीं आती है। तो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया में भी क्या होता है कि आपका जो ब्रीदिंग है वो कभी कभी रिपीटेडली स्टॉप होता है, रुक जाता है। जब आप सोए होते हैं तो रिपीटेडली आपका ब्रीदिंग स्टॉप हो सकता है, ये काफ़ी सीरियस कंडीशन होता है। तो स्नोरिंग खर्राटा एक तरह से कभी कभी इस बीमारी का भी इंडिकेशन हो सकता है। तो इसलिए तमाम उपाय करने के बावजूद भी अगर आपके खर्राटे सही नहीं होते हैं तो आपको किसी डॉक्टर, हेल्थ केयर प्रोफेशनल से अवश्य कंसल्ट करना चाहिए। तो इस वीडियो में हमने बात करी कि खर्राटों का कारण क्या है, स्नोरिंग का कारण क्या है और इसका इलाज क्या क्या हो सकता है।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, और इसी तरह के उपयोगी हेल्थ रिलेटेड वीडियोस के लिए मेरे चैनल से आप जुड़े रहें, सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।